अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं शॉर्टकट कीज इसकी स्पेशल कैरेक्टर्स की। तो वीडियो को एंड तक देखना है, बहुत शॉर्ट वीडियो होगी और आप लोगों के लिए बहुत फायदेमंद होगी। तो वीडियो को एंड तक देखना है। चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो जब Alt+0224 जब हम प्रेस करेंगे तो हमारे पास ये सैंपल, ये साइन हमारे पास शो हो जाएगा। ये आप साइन देख लें। उसके बाद है Alt+0232। ये हम जब प्रेस करेंगे तो हमारे पास ई के साथ ये वाला साइन आएगा। ये स्पेशल कैरेक्टर्स होते हैं हमारे पास जो हम अपनी फाइल्स या डॉक्यूमेंट्स में यूज करते हैं। उसके बाद है हमारे पास Alt+0236। ये हमारे पास जब ये कमांड यूज करते हैं तो हमारे पास इस तरह से सैंपल आता है। उसके बाद है हमारे पास Alt+0242। जब हम ये कमांड प्रेस करते हैं तो O के साथ हमारे पास इस तरह से सैंपल बना हुआ आता है। उसके बाद है हमारे पास Alt+0241। जब हम ये कमांड प्रेस करते हैं तो हमारे पास इस तरह से नजर आता है। उसके बाद है हमारे पास Alt+0228। जब हम ये कमांड प्रेस करते हैं तो हमारे पास ए के साथ ऐसे सैंपल नजर आता है। उसके बाद है हमारे पास Alt+0246। जब हम प्रेस करते हैं तो 0 के साथ ऊपर डबल डॉट नजर आते हैं, हमें शो होते हैं। उसके बाद है हमारे पास Alt+0252। जब ये कमांड हम यूज करते हैं तो U के साथ ऊपर डबल डॉट हमारे सामने शो होता है। उसके बाद है हमारे पास Alt+0248। जब ये कमांड प्रेस करते हैं तो हमारे पास O इस तरह से शो होता है। जब हम Alt+0223 यूज करते हैं तो हमारे पास B इस तरह से लिखा हुआ आता है जैसे स्क्रीन पर आप लोगों को शो हो रहा है। उसके बाद है हमारे पास Alt+0198। ये A और E एक कंबाइंड शेप में नजर आ रहे हैं हमें जब हम ये कमांड प्रेस करते हैं Alt+0198। उसके बाद है हमारे पास Alt+0231। C हमारे पास इस तरह से शो होता है जब हम ये कमांड प्रेस करते हैं। उसके बाद हमारे पास सवालिया निशान उल्टा शो होता है इस तरह से Alt+0191 से। उसके बाद है हमारे पास जो डिग्री का सैंपल होता है वो हम शो करते हैं किससे, Alt+0176 से। ये हमारे पास डिग्री साइन होता है। उसके बाद है हमारे पास प्लस और माइनस का सैंपल किस तरह से आता है, तो Alt+0177 जब हम प्रेस करते हैं तो हमारे पास प्लस माइनस इस तरह से शो होता है। उसके बाद है Alt+0158। ये हमारे पास TM शो होगा किसी भी वर्ड के साथ। जब हम TM यूज करते हैं ये वर्ड के बिल्कुल ऊपर से अपर साइड पे ये हमें शो होता है। तो उसकी कमांड की है Alt+0153। उसके बाद है हमारे पास C इस तरह से हमें जब शो होता है उसके लिए हमारे पास कमांड की है Alt+0169। उसके बाद हमें R इस तरह से शो होगा, ये भी वर्ड के ऊपर हमें शो होता है। किसी कंपनीज वगैरह के साथ या कोई भी मतलब कि हमारे पास इस तरह से लोगो वगैरह होते हैं तो उसके साथ इस तरह से लिखा होता है। तो उसके लिए हम यूज करते हैं Alt+0174। उसके बाद ये हमारे पास यूरो जो करेंसी होती है उसको हम शो करने के लिए या हम अपने जो डॉक्यूमेंट होता है वहां पे लिखने के लिए Alt+0128 ये हमारे पास कमांड की है यूरो करेंसी को शो करने के लिए।
उसके बाद है हमारे पास जो सेंट सिंबल होता है, सी की तरह का हमें नजर आता है, लेकिन उसके ऊपर एक आई सिंबल लगा होता है, इसको सेंट सिंबल कहते हैं। तो इसकी कमांड की है +0162। उसके बाद है हमारे पास जो ब्रिटिश पाउंड होता है, ये करेंसी होती है ब्रिटिश की, तो इसको हम शो करने के लिए 8+0163 की कमांड हम यूज करते हैं। उसके बाद है जापानीज येन, जो करेंसी है, इसको शो करने के लिए 8+0165 ये हमारे पास कमांड की होती है जापानीज की करेंसी को शो करने के लिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स। जिन लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, उन लोगों से रिक्वेस्ट है मेरा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके।